हमें हिचकी क्यों आती है? क्या सच में कोई याद करे? अगर आप भी यही सोचते हो तो आपकी नॉलेज अपडेट होने वाली है। देखो, हिचकी का संबंध यादों से नहीं है बल्कि हमारे डायफ्राम से है। जब हम बहुत जल्दी खाना खाते हैं या कार्बोनेट ड्रिंक्स पीते हैं तो डायफ्राम इरिटेट हो जाता है और इसी इरिटेशन की वजह से डायफ्राम अचानक झटका मारता है, जिससे हवा तेजी से आपके गले के अंदर जाती है और जैसे ही हवा अंदर जाती है तो आपका ग्लोटिस यानी गले की ढक्कन अचानक बंद हो जाता है और निकलती है। तो अगर अगली बार से हिचकी आए तो यादों को नहीं, पानी को ढूंढो। और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट के लिए रॉक टू 1 मिलियन को सब्सक्राइब ठोको।